Hello students, I Ranjan Bagri heartily welcomes you in the session of class 11. Students, today we discuss chapter number 3 of class 11. Its chapter is related to class 10. जो आपने 10th class में पढ़ा था, उसका बहुत बड़ा इस बार आप कह सकते हैं कि बहुत बड़ा रूप आपको 11th और 12th में in not in mathematics आपको physics में भी देखने को मिलेगा. Trigonometry अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है, एक रिसर्च टॉपिक है. अपन ने 10th क्लास में भी इसे बहुत अच्छे से पढ़ा था. 11th क्लास में अपन इसका जो एलिब्रेशन है, जो इसका बिग फॉर्म है, वो पर डिस्कस करेंगे. ओके, तो स्टार्ट फ्रॉम द बेस ऑफ ट्रिग्नोमेट्री. ओके, तो हेडिंग ऑफ दिस चैप्टर नंबर 3 इन योर सिलेबस एनसीईआरटी ट्रिग्नोमेट्री. टू स्टार्ट फ्रॉम द बेस अगेन फॉर क्लास 11, द नेम ट्रिग्नोमेट्री. ट्रिग्नोमेट्री नेम क्यों पड़ा इसका, व्हाट इज द मीन ऑफ दिस नेम ट्रिग्नोमेट्री. ट्रिग्नोमेट्री दैट मींस हियर इज ट्राई, फर्स्ट लेटर इज ट्राई, देन गोनो, देन मेट्री. अगर आप इस नेम को ब्रेक करेंगे तो दिस वन नेम इन थ्री पार्ट्स, दैट इज ट्राई, देन गोनो, देन मेट्री. ओके, सो ट्राई मींस थ्री, ट्राई मींस थ्री, गोनो दैट मींस the sides, okay, and metric that means measure. So we measure the three sides of triangle. For this type of triangle in trigonometry only we take right angle triangle. कौन सा triangle लेते हैं? Right angle in which one angle is 90 degree and two acute angles is there in right angle triangle. Okay, so we measure the three sides of triangle by trigonometry. So we start from the trigonometric ratios. In this trigonometry we have six trigonometric ratios. First trigonometric ratio is, that is, firstly you see this one right angle triangle. Suppose this one triangle A, B and C, this one is a right angle triangle. Suppose this one right angle triangle, this one side is hypotenuse, this one is perpendicular, this one is base. Okay, I am taking here B here, so I write here base. Okay, so according to this, we have six trigonometric ratios and one of the term, which is that is P stands for perpendicular, B is base, and P is perpendicular, H for hypotenuse. Similarly, H and B. Okay, so we remember that this one is by six trigonometric ratios. We arrange this one like that. First is sine theta, second is cos theta, third is tan theta. Then downside, we arrange that tan theta. After tan theta is this one is cot theta, then sec theta, and this one last is cosec theta. So when we read this one sin theta, जब भी आप sin theta को read करेंगे, तो sin theta is perpendicular upon hypotenuse. You can see that this one is sin theta, which is equals to perpendicular upon hypotenuse. और इसको learn करने का method 10th में भी अपने देखा था, that is पंडित बद्री प्रसाद हरिहर भोले, या पी ले बेटा पी ले हरिहरि बॉटल दीव वाले. Okay. तो जो भी आपको अच्छा लगे, जो भी आपको इजी लगे, उसमें आप इसको लर्न कर सकते हैं. नाउ द सेकंड इज दैट इज कॉस थीटा. सिमिलरली व्हेन वी राइट दिस वन इज कॉस थीटा इज दैट इज बेस अपॉन हाइपोटेन्यूस. आपको यहां से जब आप साइन थीटा को रीड कर रहे हैं तो पहले परपेंडिकुलर देन अपॉन हाइपोटेन्यूस, जब आप कॉस को रीड कर रहे हैं देन बेस अपॉन हाइपोटेन्यूस, एंड दिस वन टेन इज परपेंडिकुलर अपॉन बेस. So we write this one is tan is perpendicular upon base. Okay, now just reciprocal of tan का reciprocal क्या होता है? Cot. तो देखिए just इसके नीचे आ रहा है. The reciprocal of tan is cot. That means this one is cot theta. This is the reciprocal. That means base upon perpendicular. इसका just converse कर दीजिए, उल्टा कर दीजिए. इसका take the reciprocal of this one. पहले tan theta equals to perpendicular upon base था, तो cot theta क्या है?
base upon perpendicular. Then after this one is, fifth one is sec theta. Sec theta is the converse of cos theta. Sec theta is the converse of cos theta. और यहाँ पर आप देख रहे हैं sec cos ऊपर है, sec नीचे है. That means sec theta is hypotenuse upon base. So this one is hypotenuse upon base. Okay. Now last is cosec theta, which is reciprocal of sin theta. So that is cosec theta is hypotenuse upon perpendicular. Cosec theta is hypotenuse upon perpendicular. Okay. Student, one more thing. आपको ध्यान रखना है, इसे क्या है, आपको जब भी आप ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज को देखें तो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज को इसी सीक्वेंस में लर्न करें. दैट इज साइन थीटा, दिस वन इज कॉस थीटा, थर्ड इज टेन थीटा, दिस फोर्थ इज कॉट थीटा, देन सेक थीटा एंड द लास्ट इज कॉसेक थीटा. आपको इसी सीक्वेंस में इन सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज को लर्न करना है. आप अगर इन सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज लर्न कर लेंगे केवल, तो आपको कोई भी फॉर्म याद करने की जरूरत नहीं, कोई भी फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं. केवल ये दिमाग में ध्यान रखना है, दिस वन शॉर्ट ट्रिक. या तो आप कह सकते हैं पाकिस्तान भूखा प्यासा, हिंदुस्तान हरा भरा, ऐसे याद कर सकते हैं. या पीले बेटा पीले, हरी हरी बॉटल, दिवाली दिवाली बॉटल, हरी रंग की आती है. हाँ, सो पीले बेटा पीले, हरी हरी बॉटल ट्यूबल, ऐसे याद कर सकते. या फिर ऐसे याद कर सकते पंडित बद्री प्रसाद, हर हर भोले, ऐसे याद कर सकते. जो भी आपको इजी लगे, है ना, जिस भी ट्रिक से आपको ये याद हो. मैंने तीनों ट्रिक आपको बता दी है. आपके पास कोई नई आप इन्वेंट कर सके तो आप उससे याद कर, ये अकॉर्डिंग टू आपके ऊपर है कि आप उस पर कौन सी ट्रिक अप्लाई करते हैं, बट याद जरूर करना है. ओके, देन आफ्टर arrange this one six trigonometric ratios on that, that is sin theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta and cosec theta. Then write this one six trigonometric ratios. आपको इसी sequence में से याद करना है sin theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta and cosec theta. Okay. See students, जो first वाला है ना आपका, इस six trigonometric ratios है, जो first वाला है, this one sin theta is the reciprocal of cosec theta. First वाला last वाले का क्या होता है, reciprocal. Reciprocal से मतलब क्या समझते हैं आप, this one is sin theta equals to 1 upon cosec theta. और मैं इसको ऐसे भी ले सकता हूँ, cosec theta equals to 1 upon sin theta. Okay. Similarly, this one, second one is the reciprocal of last second one. जो second one होगा वो last second one का क्या होगा, reciprocal होगा. That means we can say that this one is cos theta is equals to 1 upon sec theta. Cos theta is the reciprocal of sec theta. And we can say that similarly sec theta is the reciprocal of cos theta. आप इस cos को यहाँ ले जाएं, sec को यहाँ ले आएं, तो this one both are reciprocal to each other. That means cos theta is the reciprocal of sec theta and sec theta is the reciprocal of cos theta. Last, ये देखिए दो middle one जो है ना, वो एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं. मैंने आपको इस सीक्वेंस में से लर्न करने के लिए क्यों कहा, क्योंकि आप बहुत इजीली याद करते हैं फर्स्ट वाला लास्ट वाले का, सेकंड वाला सेकंड लास्ट वाले का, और दोनों मिडिल वाले एक दूसरे क्या होते हैं, रेसिप्रोकल होते हैं. तो tan थीटा इज द रेसिप्रोकल ऑफ cot थीटा, 1 अपॉन cot थीटा. ओके, अब इसमें एक चीज और ध्यान रखने वाली बात है, ये सब स्टार्टिंग लेटर जो होते हैं वो स्मॉल लेटर में होते हैं. साइन का एस स्मॉल है, इसका एप्लीकेशन क्या है, ये तो sin है ना, वैसे sin है, इसका फुल फॉर्म SINE होता है. ओके, इसका क्या होता है, cosine होता है. क्या होता है, cosine. ये क्या होता है, tangent. क्या होता है, tangent. इसको tan ही लेते हैं अपन लोग. ये होता है cotangent. क्या होता है, cotangent. ये क्या होता है, second. क्या होता है, ये second, SECANT. और ये क्या होता है, cosecant. ओके, दूसरी चीज आपको ये ध्यान रखनी है कि साइन थीटा जब आपने लिखा तो साइन मल्टीप्लाई थीटा आप कभी नहीं कर सकते. मतलब आपने अगर ऐसा कह दिया कि दिस वन इज साइन थीटा, आपने लिखा और आपने कह दिया कि ये साइन, देन बीच में आप कह दें मल्टीप्लाई देन थीटा, तो कभी ऐसा नहीं होगा. ये दोनों मल्टीप्लाई नहीं, ये एक ही है. दिस वन इज सिंगल टर्म. इन दोनों का एब्रीविएशन यदि आप लिखें, इन दोनों को आप अलग कर रहे हो, तो इट्स नॉट पॉसिबल.
आप इसके बीच में मल्टीप्लाई का साइन कभी नहीं लगा सकते, ये साथ में ही आता है। थीटा साइन के बिना अधूरा है और साइन थीटा के बिना अधूरा है, आप ऐसा कह सकते हैं। तो आज दोनों को क्या करना, कंबाइंड नहीं लेना। ओके, टू सी द क्वाड्रेंट सिस्टम, आफ्टर दैट वी डिस्कस व्हाट इज व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इन 11th क्लास। ये तो आपने 10th तक अंदर डिस्कस कर लिया था। अपन 11th का जो मेन टॉपिक है क्वाड्रेंट सिस्टम, वो अपन देखेंगे 11th 12th इन फिजिक्स केमिस्ट्री और आपका मैथमेटिक्स तो फुल्ली 12th में है, वो ट्रिग्नोमेट्री से पूरा भरा हुआ है, जहां आप इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन स्ट्रेट लाइन कुछ भी आप प्रोबेबिलिटी आप जहां पर हर टॉपिक में आप देखेंगे तो वहां ट्रिग्नोमेट्री का बहुत बड़ा रोल है। दैट्स व्हाई वी स्टार्ट टुडे फ्रॉम चैप्टर नंबर 3 व्हिच इज योर इन योर सिलेबस थर्ड चैप्टर ऑफ 11th। ओके, नाउ स्टूडेंट टेक द स्क्रीनशॉट फास्ट, जब आप इसे देखें तो आप उस स्क्रीनशॉट को देख पाए। स्क्रीनशॉट लेने से आपको पता क्या होगा कि ये मैटर आपको एक साथ दिख जाएगा। ओके, टेक द स्क्रीनशॉट फास्ट, देन आफ्टर वी डिस्कस क्वाड्रेंट सिस्टम।